हेलो दोस्तों, किसान चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे सेब के बारे में। सेब का परिचय रोग के जरिए पूरी दुनिया में फैला। भारत में अगर इसके इतिहास को खंगाला जाए तो करीबन सिंधु घाटी सभ्यता भारत आने की जानकारी मिलती है। इसकी चाय की तरह ही अंग्रेज भारत लाए। शुरुआत में 100 किस्मों का बीज हिमाचल प्रदेश में लगाया गया, जो कि यहाँ से शुरू होकर धीरे धीरे पूरे हिमालय क्षेत्र में फैल गया। अब की अगर बात की जाए तो जम्मू एवं कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड के बाद अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड एवं दक्षिण भारत के नीलगिरी पहाड़ियों में इसकी खेती होती है। हालांकि वैज्ञानिक ये भी कहते हैं कि सेब अगर सबसे पहले कहीं पैदा हुए थे तो वो जगह मध्य एशिया देश कजाकिस्तान में कहा जाता है कि आज भी वहाँ सैकड़ों नस्लें अब भी फल फूल रही हैं। सेब की खेती के लिए अनुकूल मौसम व मिट्टी। सेब की खेती में हमेशा यह कहा जाता है कि इसकी पैदावार समुद्र तल से करीब 1500 मीटर की ऊंचाई से 2700 मीटर की ऊंचाई की रेंज में उगाए जाने वाले बेहतर परिणाम मिलते हैं, जहां पर की तापमान 7 डिग्री से कम रहे। और इसके अलावा मिट्टी की बात करें तो दो मट्टी है जिसका pH मान 6.07 रेंज में होता हो। सेब की खेती करने के तरीके कई हैं। इससे जो सबसे अच्छा तरीका है सेब की कलम ग्राफ्टिंग तकनीक से सेब को लगाना। कलम बांध कर सेब को लगाना बागवानी की एक खास तकनीक है जिसमें बहुत ही बारीकी से दो पेड़ को लगा से तने को काट कर कुछ इस तरह मिलाकर दोनों कलमे को एक दूसरे से ग्राफ्टिंग टेप की मदद से बांध दिया जाता है। सेब के बीज से जो पौधा निकलता है उसमें हमें जो भी सेब की किस्म चाहते हैं उसमें कलम को बांध कर सेब की मनचाही किस्म को उत्पत्ति किया जा सकता है। सेब के बीज से लगाने पर जहाँ ये करीब 10 से 12 साल में सेब देने लायक होते हैं, वहीं कलम बांधने से यह करीब 2 या 3 साल में फल देने लायक स्थिति में आ जाते हैं। सेब के पेड़ की जानकारी। सेब के पेड़ की जानकारी कही या सेब की किस्म, इनकी लंबी लिस्ट है। यहाँ कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश की केवल कुछ उन किस्मों की जानकारी देते हैं जो कि जानना बहुत ज़रूरी है। सेब की उन्नत किस्म। कश्मीर में सेब की उन्नत किस्में। कश्मीर में जो सबसे पहला नाम आता है वो है अमेरिका किस्म डिलीशिया प्रजाति का पौधा, जो कि ग्रोथ के हिसाब से तेजी से फल फूलने वाला है। इसका रंग सुर्ख लाल होता है। ये किस्म कश्मीर में मुख्य रूप से दी जाती है। उत्तराखंड में सेब की उन्नत किस्म की बात करें तो इसमें स्टॉलिंग डिलीशियस, गोल्डन रिचर्ड किनोरी सेब, जेम ग्रीप, जेम डिलीशियस इत्यादि, जेरेमाइन, मिसाइल गाला, रेड ब्लॉक्स, ग्रेनी स्मिथ, चैलेंजर, स्कारलेट गाला आदि। सेब को उसके साइज और क्वांटिटी के हिसाब से छँटाई कर अलग अलग रखा जाता है, जहाँ पर इसका बात का ध्यान रखा जाता है कि किसी भी सेब में कोई खराबी ना हो और उसका डंठल अलग हो, क्योंकि किसी एक खराब सेब के संपर्क में आने पर यह सबसे अच्छे सेबों को जख्मी या खराब कर देता है, यहाँ तक कि पेड़ से जमीन पर गिरे हुए सेब तक की किस्म कम हो जाती है। सेब का सेब सबसे लंबे रखरखाव के लिए दूसरे फलों की तुलना में बेहतरीन माने जाते हैं। सेब के लगे 1.10 से 9 महीने तक स्टोरेज किया जा सकता है। सेब की पैकिंग लकड़ी के बॉक्स में की जाती है। इसमें बाजार में परिपीठिया कहते हैं 10 से 12 किलो की पैकिंग होती है। दोस्तों, इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।